morning, student. Today I am going to explain about the mechanism of nucleophilic substitution reaction and nucleophilic substitution reaction and their types. These are two types, SN2 and SN1. SN2 stands for substitution, N stands for nucleophilic, S stands for substitution, N stands for nucleophilic. And 2 stands for biomolecular. Biomolecular means second order kinetics. In one word, we can explain biomolecular means the number of molecules takes place in chemical reaction. The 2 stands for biomolecules means this type of substitution nucleophilic takes place by second order kinetics, or 2 species take part in a chemical reaction. Next, SN1. SN1, S stands for substitution, N stands for nucleophilic, one stands for unimolecular, means this reaction takes place in first order kinetics, means only one species take part in a chemical reaction. Their molecularity will be 2, because order of kinetics is 2 and order of kinetics is 1. At first, we discuss about the SN2 mechanism. How SN2 mechanism takes place? Example, as we know that alkyl halides are polar in nature, because halogen is most electronegative in nature and attract or pull the shared paired electron towards it. In that way, it acquires partial negative charge, and alkyl group means carbon acquires partial positive charge. If nucleophile present here, it attack on this alkyl group and the substitution, nucleophilic substitution takes place. And leaving group means halogen removed from there by taking electrons with it. That's why it is known as leaving group. We already discussed about the nucleophilic substitution reaction on alkyl halide. At first, we know that alkyl halide, the structure of alkyl halide will be tetra. Hedral. There is a chlorine. You can write here one alkyl group maybe in example. And in SN2 mechanism, nucleophile always approaches to the carbon from backside. Why? Because halogen present here may be chlorine, bromine, iodine. This is a electronegative in nature and acquire partial negative charge. If nucleophile approaches the carbon from front side, there will be repulsion takes place. So that nucleophile always approaches from the back side to the carbon of this alkyl halide. And during this state form, which is known as transition state, in which carbon attached with attacking group
as well as living group. Carbon bonded with 5 bond, and this state is known as transition state. This is unstable state. We can't isolate this state from the during the reaction. After that, living group remove from here, and the main product form is this. In SN2 mechanism हम लोग देख सकते हैं कि न्यूक्लियोफाइल जो है वो बैकसाइड से अप्रोच करता है, जिसके कारण जो स्ट्रक्चर अल्काइल हैलाइड का इनिशियली है वो आफ्टर अप्रोचिंग न्यूक्लियोफाइल जो स्ट्रक्चर होता है वो टोटली इन्वर्ट कर जाता है. हम कह सकते हैं जिस तरह से जैसे सामने से ये हमारा क्लोरीन है और जब ये अप्रोच करता है तो लिविंग ग्रुप बाहर निकल जाता है. ये लिविंग ग्रुप बाहर निकल गया अपने हैलोजन निकल गया अपने इलेक्ट्रॉन के साथ, और जो स्ट्रक्चर जो है वो जस्ट इनवर्ट स्ट्रक्चर होता है स्टार्टिंग इनिशियल जो सब्सट्रेट लेते हैं उसके. इसीलिए इस रिएक्शन को हम बोलते हैं कि इन्वर्जन ऑफ रिएक्शन टेक्स प्लेस. इस स्ट्रक्चर को बोलेंगे क्योंकि इन्वर्टेड स्ट्रक्चर मिल रहा है इसलिए इसको बोलेंगे इन्वर्जन ऑफ कॉन्फिग्रेशन, और एक साइंटिस्ट के नाम पर इसको कहते हैं वाल्डेन इन्वर्जन. वाल्डेन इन्वर्जन SN2 को जब बायोमोलिकुलर क्यों कहा जाता है, क्यों सेकंड ऑर्डर काइनेटिक्स कहा जाता है, क्योंकि हम देखते हैं कि इस रिएक्शन में रेट ऑफ रिएक्शन जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है सब्सट्रेट एज वेल एज न्यूक्लियोफाइल. न्यूक्लियोफाइल मस्ट बी स्ट्रॉन्ग, इन दोनों पर हमारा रेट ऑफ रिएक्शन डिपेंड करता है, इसीलिए इसको हम बोलते हैं सेकेंड ऑर्डर काइनेटिक्स या फिर बोलते हैं बायोमोलिकुलर. ऐसा नहीं कि SN2 देख के हम बोलेंगे कि ये हमारा टू स्टेप्स रिएक्शन है, ये सिर्फ सिंगल स्टेप रिएक्शन है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि न्यूक्लियोफाइल अप्रोच कर रहा है अल्काइल हैलाइड के अल्काइल हैलाइड के कार्बन पर जो कि sp3 हाइब्रिडाइज कार्बन है, और एक हमको ट्रांजिशन स्टेट फॉर्म होता है. यहाँ हम देखते हैं कि कार्बन का 5 बॉन्ड बना रहता है, ये ट्रांजिशन स्टेट कहलाता है, और ये एक फ्लीटिंग रिअरेंजमेंट होता है, और रिएक्शन प्रोसीड करता है, लिविंग ग्रुप बाहर जाता है, अटैकिंग ग्रुप इस साइड से अटैच होता है. देखते हैं कि जिस तरह हमारा लिविंग ग्रुप है जस्ट उसके अपोजिट में हमारा न्यूक्लियोफाइल रहता है, और रिएक्शन के बाद जब हमारा प्रोडक्ट फॉर्म होता है उसका स्ट्रक्चर इन्वर्टेड स्ट्रक्चर फॉर्म होता है इनिशियल सब्सट्रेट स्ट्रक्चर से. इसीलिए हम बोलते हैं इसको इन्वर्जन ऑफ कॉन्फिगरेशन टेक्स प्लेस, इसमें SN2 न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में. तो हमने देखा SN2 मैकेनिज्म में क्या हुआ. हम देखते हैं कि रेट ऑफ रिएक्शन जो है रेट ऑफ रिएक्शन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके किसके सब्सट्रेट जिस पर की रिएक्शन होता है अल्काइल हैलाइड और एज वेल एज न्यूक्लियोफाइल. मीन्स रेट ऑफ रिएक्शन डिपेंड्स ऑन द बोथ द स्पेसिस हैलाइड अल्काइल हैलाइड एज वेल एज न्यूक्लियोफाइल. प्रोपोर्शनलिटी कॉन्स्टेंट अगर हम हटाते हैं तो हम जानते हैं कि इसके हम क्या साइन देते हैं का, और क्या रहेगा यहाँ पर हमारा अल्काइल हैलाइड एंड न्यूक्लियोफाइल. तो that's why this reaction is known as SN2 because substitution nucleophile takes place by second order kinetics. हम कह सकते हैं कि order of reaction क्या हुआ, order of reaction एक इस पर है एक इस पर, तो कितना हो जाएगा order of reaction, order of reaction 2. that's why it is known as biomolecular. so SN2 में 2 stands for किसके लिए, biomolecular, because two species take participate in a chemical reaction. और हम कह सकते हैं कि इसमें हमारा अल्काइल हैलाइड, हमने देखा कि अल्काइल हैलाइड जो भी हम अल्काइल हैलाइड लेते हैं अगर हम अल्काइल हैलाइड में कोई बल्कियर ग्रुप ले लें
सपोज करो कि हम एक बल्क ग्रुप ले लेते हैं, सपोज करो यहाँ हाइड्रोजन है, यहाँ हाइड्रोजन है, तो न्यूक्लियोफाइल को बैक साइड से अप्रोच करने में कोई मुश्किल नहीं होगी, क्योंकि इस हाइड्रोजन बहुत ही छोटा ग्रुप है, कोई यहाँ पे स्टेरिक हेंड्रेंस नहीं होगा। स्टेरिक हेंड्रेंस मीन्स क्राउडिनेस, इजीली न्यूक्लियोफाइल जो है वो इजीली अप्रोच कर सकता है कार्बन को। लेकिन अगर हम यहाँ पर इस हाइड्रोजन के बदले कोई अल्काइल ग्रुप ले, सपोज करो कि हम यहाँ ले लेते हैं दूसरा एग्जाम्पल देखो, सपोज को एग्जाम्पल ले लेते हैं, यहाँ पर यह है CH3, यहाँ ले लेते हैं हम C2H5, यहाँ ले लेते हैं एक हाइड्रोजन और यहाँ हमारा कोई अल्काइल होता है। तब हम देखते हैं कि न्यूक्लियोफाइल अगर अप्रोच करना चाहे तो यहाँ एक बल्क ग्रुप हो गया, यहाँ भी ग्रुप है, तो न्यूक्लियोफाइल को डिफिकल्टीज होगी टू अप्रोच द कार्बन। इन दैट केस अगर हम मान लो ले लेते हैं कोई C3H7 यहाँ ले लेते हैं और यहाँ ले लेते हैं C2H5, यहाँ हमारा X यानी कि ये 3 डिग्री हमारा अल्काइलाइड हो गया। और अब यहाँ पर हम न्यूक्लियोफाइल को चाहेंगे कि ये अप्रोच करे इजीली इन अकॉर्डिंग टू SN2, तो इस न्यूक्लियोफाइल को अप्रोच करने में क्या होगी, बहुत ही डिफिकल्टी होगी, यहाँ पर क्राउडिनेस के कारण अप्रोच करना बहुत ही मुश्किल होता है। इसीलिए अगर अल्काइल हैलाइड का रिएक्टिविटी ऑर्डर पूछा जाता है कि अल्काइल हैलाइड का रिएक्टिविटी ऑर्डर क्या होगा, किसके लिए, SN2 के लिए, तो हम लिखते हैं कि सबसे इजीली जिसमें कि न्यूक्लियोफाइल को कार्बन को अप्रोच करना सबसे आसान होता है वो कौन सा होगा, वो होगा हमारा मिथाइल यानी कि CH3 हम सबसे आसानी से लेंगे। उसके बाद हम किसको लेंगे, 1 डिग्री अल्काइल हैलाइड, उसके बाद 2 डिग्री है, और सबसे डिफिकल्टी अगर किसी के साथ होती है न्यूक्लियर सब्स्टिट्यूशन बाय SN2 तो 3 डिग्री हमारा सबसे मुश्किल होती है SN2 के टुवर्ड्स इस रिएक्शन को प्रोसीड करना। अगर अल्काइल हैलाइड हमारा 3 डिग्री है, इट इज़ वेरी डिफिकल्ट फॉर न्यूक्लियोफाइल टू अप्रोच फ्रॉम द बैक साइड, फ्रंट से कर नहीं सकता है, क्योंकि हमने पढ़ा कि फ्रंट में क्या है, हैलोजन ग्रुप है, हैलोजन कैसा है, हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव का है और ये पार्शियल नेगेटिव चार्ज एक्वायर करता है, तो अगर फ्रंट से चाहेगा करने तो देयर इज अ रिपल्सन टेक्स प्लेस सो दैट इट ऑलवेज अप्रोचेस द कार्बन फ्रॉम बैक साइड। और बैक साइड से करने के लिए अगर इसके पास छोटे छोटे ग्रुप हैं, मान लो यहाँ पर हम लेते हैं मिथाइल ग्रुप, छोटे छोटे ग्रुप हैं, तो न्यूक्लियोफाइल के लिए ईजिली होगा कि वो बैक साइड से अप्रोच करे। जैसे ही अप्रोच करता है, हम पढ़ चुके हैं अभी मैकेनिज्म है कि जैसे ही अप्रोच करेगा लीविंग ग्रुप अपना अपने इलेक्ट्रॉन को लेके बाहर निकलना शुरू होता है और हमारा इन्वर्जन ऑफ कॉन्फिगरेशन होता है। सो स्टूडेंट हमने देखा कि SN2 मैकेनिज्म में अल्काइल हैलाइड का रिएक्टिविटी ऑर्डर क्या हो गया, सबसे ज़्यादा रिएक्टिव मिथाइल, उससे फिर 2 डिग्री, उससे कम 1 डिग्री, उससे कम 2 डिग्री और सबसे कम रिएक्टिव SN2 में कोई होता है अल्काइलाइड, वो होता है 3 डिग्री। अगर हम न्यूक्लियोफाइल की बात करें, न्यूक्लियोफाइल इसमें हमेशा कैसा होना चाहिए, न्यूक्लियोफाइल हमेशा स्ट्रांग होना चाहिए, न्यूक्लियोफाइल हमेशा कैसा होना चाहिए, स्ट्रांग न्यूक्लियोफाइल होना चाहिए। और रिएक्शन को प्रोसीड करने के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए, सॉल्वेंट, तो हम सॉल्वेंट कैसा चुनते हैं, तो सॉल्वेंट इसमें यूज किया जाता है वो सॉल्वेंट होता है अप्रोटिक सॉल्वेंट। अप्रोटिक सॉल्वेंट मीन्स जो प्रोटॉन ना दे, सॉल्वेंट तो रहेगा लेकिन अप्रोटिक। मोस्ट कॉमन एग्जाम्पल हम ले सकते हैं कीटोन का, कीटोन देखो पोलर नेचर का है क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस है कार्बन ऑक्सीजन के कारण, ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज आएगा, तो ये हमारा कैसा है, पोलर तो है लेकिन ये हमारा प्रोटॉन नहीं देता। तो न्यूक्लियोफिलिक SN2 जो हमारा प्रोसीड करेगा उसमें सॉल्वेंट जब भी लेंगे वो कैसा होगा, अप्रोटिक सॉल्वेंट होगा। तो एटलीस्ट हम 3 डिफरेंस लिख सकते हैं इसके बारे में, पॉइंट्स ऑफ SN2 मैकेनिज्म। नंबर 1 ये कैसा होगा, बायोमॉलिक्यूलर यानी हम लिख सकते हैं कि ऑर्डर ऑफ काइनेटिक्स क्या है, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन 2 हो गया, इट प्रोसीड इन अ सिंगल स्टेप। फिर हम लिख सकते हैं कि इन्वर्जन ऑफ कॉन्फिगरेशन मीन्स स्पेसिस जो स्टार्टिंग सबस्ट्रेट लिए हैं उसके स्ट्रक्चर में पूरा चेंजेस आया, इन्वर्जन ऑफ
नंबर फाइव सॉल्वेंट्स के बारे में लिखना हो, कैसा सॉल्वेंट यूज करेंगे, अ प्रोटिक सॉल्वेंट्स, रिएक्टिविटी अल्काइल हैलाइड की लेनी हो तो सबसे ज्यादा अगर लिखनी हो सबसे ज्यादा रिएक्टिव मिथाइल, देन 1 डिग्री अल्काइल हैलाइड, देन 2 डिग्री अल्काइल हैलाइड, देन 3 डिग्री। और अगर अल्काइल हैलाइड की बात हो सबसे ज्यादा रिएक्टिव होगा अल्काइल आयोडाइड, क्योंकि इसमें बॉन्ड लेंथ बड़ा होता है, बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी बहुत ही कम होता है, इजीली हमको न्यूक्लियोफाइल मिलता है। आरआई, देन आरबीआर, देन आरसीएल, देन आरएल। सो दीज आर द मेन पॉइंट्स ऑफ SN2 मैकेनिज्म। SN2 मैकेनिज्म एस स्टैंड्स फॉर सब्स्टिट्यूशन, एन स्टैंड फॉर न्यूक्लियोफिलिक, टू स्टैंड फॉर बायोमोलिक्यूल। This reaction takes place by second order kinetics because rate of reaction directly proportional to the alkyl halide and nucleophile also. Means rate of reaction depends on both concentration of both the species. Order of reaction is 2. This reaction proceeds in a single state. During this reaction, inversion of configuration takes place. In this reaction, solvent use is aprotic in nature. एग्जाम्पल के लिए हम ले सकते हैं एसीटोन, मोस्ट कॉमन एग्जाम्पल, बिकॉज इट इज अ पोलर इन नेचर बट इट डिज नॉट रिलीज हाइड्रोजन, एंड रिएक्टिविटी ऑफ अल्काइल हैलाइड मोस्ट रिएक्टिव मिथाइल क्लोराइड, मिथाइल देन 1 डिग्री, देन 2 डिग्री हैलाइड, देन 3 डिग्री हैलाइड, बिकॉज न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन टेक्स प्लेस फ्रॉम बैक। SN1 reaction, S as we know stands for substitution, N stands for nucleophilic, and 1 stands for unimolecular. Unimolecular means rate of reaction depends only on the one species. Rate of reaction directly proportional only on the substrate. That's why we can say that order of reaction is रिएक्शन क्या होगा 1, इसीलिए इसको क्या बोलेंगे यूनिमोलिकुलर। सब्स्टिट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक यूनिमोलिकुलर में रेट ऑफ रिएक्शन जो है सिर्फ डिपेंड करता है कंसंट्रेशन ऑफ सब्सट्रेट। सब्सट्रेट मींस अल्काइल हैलाइड, क्योंकि हम जो हैलोजेंस की पढ़ाई कर रहे हैं सब्सट्रेट वो स्पेसिस होता है जिस पर की रिएक्शन होता है। तो एग्जाम्पल देखो, इसमें कहता है ये रिएक्शन जो प्रोसीड करता है वो हमेशा फ्रंट साइड से करता है। इसमें अल्काइल फ्रंट साइड से करने के लिए क्या लेते हैं, ये हमेशा प्रोसीड करता है 2 स्टेप में। सबसे पहले हम लेते हैं, सपोज करो 3 डिग्री अल्काइल हैलाइड। पहला रिएक्शन स्टेप हमारा स्लो स्टेप होता है बिकॉज यहाँ पर फॉर्मेशन होता है कार्बोकैटायन। हमने क्या लिया है 3 डिग्री अल्काइल हैलाइड। फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकैटायन टेक्स प्लेस, इसको बोलते हैं इंटरमीडिएट। SN1 रिएक्शन में सबसे पहले स्लो स्टेप फॉर्म होता है जिसमें कि कार्बोकैटायन की फॉर्मेशन होती है, जिसे हम कहते हैं इंटरमीडिएट। अब क्या होता है, जब कार्बोकैटायन की फॉर्मेशन होगी तो शेप जो इसका होगा वो होगा
प्लानर शेप। प्लानर शेप होने के कारण न्यूक्लियोफाइल कैन अप्रोच फ्रॉम बैक साइड और फ्रॉम फ्रंट साइड। न्यूक्लियोफाइल दोनों तरफ से अप्रोच कर सकता है, फ्रंट साइड से भी कर सकता है और बैक साइड से भी कर सकता है। इस केस में क्या होगा कि हमारे पास दो स्ट्रक्चर फॉर्म होंगे। कौन कौन से होंगे? अगर ये बैक साइड से फॉर्म करता है तो स्ट्रक्चर जो फॉर्म होगा वो होगा इन्वर्जन स्ट्रक्चर, और अगर फ्रंट साइड से करता है तो फॉर्म होगा हमारा रिटेंशन, जैसा है वैसा ही स्ट्रक्चर फॉर्म होगा। तो ये हमारा स्ट्रक्चर कैसा हुआ? इन्वर्जन। देखो एकदम इन्वर्ट स्ट्रक्चर हो गया इसका। इधर लीविंग ग्रुप सामने से था, न्यूक्लियोफाइल पीछे से हुआ, इन्वर्जन हो गया। और यहाँ पर क्या हुआ? ये फ्रंट साइड से न्यूक्लियोफाइल अटैक किया तो यहाँ पर जैसा था स्ट्रक्चर वैसा ही फॉर्म, यानी कि ये स्ट्रक्चर जो है इसको बोलेंगे जैसा था वैसा ही हो गया, रिटेंशन हो गया। रिटेंशन ऑफ स्ट्रक्चर टेक्स प्लेस, इन्वर्जन ऑफ स्ट्रक्चर टेक्स प्लेस। तो देखते हैं कि SN1 रिएक्शन में ये जो दो स्ट्रक्चर फॉर्म हुआ, ये स्ट्रक्चर जब हम स्टीरियो केमिस्ट्री पढ़ेंगे तो उसमें हम देखेंगे कि ये जो स्ट्रक्चर है ये दोनों को कॉमनली बोलते हैं रेसिपिक मिक्सचर। क्योंकि अगर हमारा ये अल्काइल हैलाइड ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड होगा तो इसका 50% जो है वो ऑप्टिकल एक्टिविटी शो करेगा क्लॉकवाइज, एंड 50% जो हमारा प्रोडक्ट है वो हमारा शो करेगा स्टीरियो केमिस्ट्री में ऑप्टिकल एक्टिविटी एंटी क्लॉकवाइज। इसका डिटेल्स हम पढ़ेंगे स्टीरियो केमिस्ट्री में। अब हम फिर से एक बार देख लेते हैं SN1 रिएक्शन। SN1 रिएक्शन में हम देखते हैं कि सबसे पहला क्या काम देखते हैं कि SN1 रिएक्शन में हमारा रेट ऑफ रिएक्शन जो है वो डिपेंड करता है ओनली ऑन द कंसंट्रेशन ऑफ सबस्ट्रेट। इसलिए ये इसका ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या होगा? यूनिमोलिकुलर, यानी कि फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स। इस रिएक्शन में देखा गया है कि अल्काइल हैलाइड जो है वो सबसे पहले स्लो स्टेट में फॉर्मेशन करता है कार्बोकैटायन का। इसका मतलब कि यहाँ पर सॉल्वेंट जो हमारा होगा वो पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट होगा। पोलर प्रोटिक, प्रोटिक मीन्स प्रोटॉन देने वाला, पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट्स का जरूरत होती है। तो इन फर्स्ट स्टेट देयर विल बी कार्बोकैटायन फॉर्म एंड लीविंग ग्रुप रिलीजेस। दिस स्टेप इज नोन एज इंटरमीडिएट स्टेप। सेकेंड स्टेप, दिस इज द फर्स्ट स्टेप एंड दिस इज द सेकेंड स्टेप। कार्बोकैटायन का शेप होता है प्लानर। इसमें हम सेकेंड स्टेप में देखते हैं कि न्यूक्लियोफाइल के पास दोनों ही ऑप्शन है, वो फ्रंट साइड से भी अप्रोच कर सकता है कार्बन को और बैक साइड से भी अप्रोच कर सकता है। अगर फ्रंट साइड से करता है तो जो स्ट्रक्चर मिलेगा उसमें देखते हैं कि जैसा हमारा इनिशियल स्ट्रक्चर था वैसे ही यहाँ स्ट्रक्चर मिले, यानी रिटेंशन ऑफ कॉन्फिगरेशन टेक्स प्लेस। अगर बैक साइड से करता है तो हम देखते हैं इन्वर्जन ऑफ कॉन्फिगरेशन टेक्स प्लेस। अब अल्काइल हैलाइड की रिएक्टिविटी ऑर्डर क्या होगी इसमें? अल्काइल हैलाइड की रिएक्टिविटी हमने देखा, इसमें हम दो स्टेप में फॉर्म करता है और फॉर्मेशन यानी कि टोटल रिएक्शन डिपेंड कर रहा है कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी पर। सबसे ज्यादा कार्बोकैटायन स्टेबल कौन होता है? 3 डिग्री, देन 2 डिग्री, देन 1 डिग्री, देन मिथाइल। इसीलिए SN2 मैकेनिज्म जब भी प्रोसीड करेगा तो अल्काइल हैलाइड हम उसमें 3 डिग्री लेंगे, क्योंकि कार्बोकैटायन बनेगा फर्स्ट स्टेप में और कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी ऑर्डर हमें पता है कि सबसे ज्यादा स्टेबल कार्बोकैटायन 3 डिग्री होता है, देन 2 डिग्री, देन 1 डिग्री, देन मिथाइल। उसके बाद हम देखते हैं कि इसमें सॉल्वेंट कैसा लेना होता है। चूंकि इसमें कार्बोकैटायन बनता है तो सॉल्वेंट कैसा रहेगा? तो पोलर प्रोटिक, प्रोटिक मीन्स जो प्रोटॉन देने वाला हो। मोस्ट कॉमन पोलर प्रोटिक में हमारा कौन सा आता है? वाटर, अल्कोहल, अमोनिया, कुछ भी हम ले सकते हैं। और हमारा ये रिएक्शन कितने स्टेप में प्रोसीड करता है? तो हम देखते हैं ये हमारा सिंगल स्टेप में प्रोसीड करता है, ये रिएक्शन सिंगल स्टेप में। साथ ही साथ हम देखते हैं कि इसमें दोनों ही पॉसिबिलिटी होती है स्टीरियोकेमिस्ट्री की, इन्वर्जन भी होता है और रिटेंशन भी होता है। जैसे हमने SN2 में देखा था कि टोटली इन्वर्जन ऑफ कॉन्सेंट्रेशन टेक्स प्लेस जस्ट
अम्ब्रेला हमारा स्ट्रांग विंड में जिस तरह से हम लेते हैं, सपोज करो कि अम्ब्रेला है यहाँ सामने में, मान लो ये लिविंग ग्रुप है, ऐसे अम्ब्रेला स्ट्रक्चर लगा हुआ है। स्ट्रांग विंड में क्या होता है कि पूरा ये आ जाएगा पीछे और अम्ब्रेला हमारा इस टाइप से हो जाएगा, यानी कि इन्वर्जन ऑफ कॉन्फिगरेशन टेक्स प्लेस। हमारा स्ट्रांग विंड में जिस तरह से अम्ब्रेला पूरा ही इन्वर्ट कर जाता है, वैसे ही SN2 में कॉन्फिगरेशन पूरा ही इन्वर्ट कर जाता है। ठीक है, नाउ नेक्स्ट क्लास।